बीच में क्यों बैठे हुए थे? बोल रहे थे मैं प्लीज भाई के साथ बैठू, पता कहाँ बैठी थी? इधर इतने गैप के बीच में पूरी की पूरी। आप बैग क्यों लेके आए पहले मेरे को ये बताओ। तो फोन जेब में भी तो रख सकते हैं। भाई इतना सा मोबाइल उतना बड़ा बैग लेके आए हुए हैं साथ में। ये चलो ठीक है, यहाँ तक ला के दिखाओ भाई। ये चला लेंगे जहाँ तक मेरे को लग रहा है ना, ये चला लेंगे। क्या लगता है आपको, क्या लगता है? फिर कब मिलाओगे डॉगी से? पक्का? चलो ठीक है, ओके ओके बाय।